السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله اللہ کا یہ فضل ہے اور اللہ تعالیٰ کی یہ رحمت ہے کہ ہمارے لیے یہ ایک بہترین موقع اللہ کی طرف سے فراہم کیا گیا جس میں اللہ تعالیٰ نے اذان انسٹیٹیوٹ کو سبب بنایا کہ رے آف ہوپ ہمارے لیے ایک امید کی کرن اور ایسی امید کے جو انسان کو یقین تک لے جائے, اس لیے کہ یہ امید اللہ تعالیٰ کی رحمت اور اللہ تبارک تعالیٰ کے فضل سے متعلق ہے. تو ایسی امید ہمیشہ انسان کو یقین تک لے جاتی ہے اور یقین میں اضافہ کرتی ہے. تو ہمیشہ کی طرح اذان الحمدللہ اس بات پر ہمیشہ لوگوں کو اس بات کی طرف بلاتا ہے کہ مختلف اوقات میں اور مختلف حالات میں ہمیں کیا کرنا چاہیے اور اسلام کی رہنمائی ہمارے لیے کیا ہے. جبکہ اسلام مکمل دین ہے چونکہ, تو ہر مرحلے میں اور ہر حالت میں کسی بھی طرح کے حالات ہوں اسلام ہمیں مکمل طور پر گائیڈ کرتا ہے. موجودہ حالات میں اگرچہ بہت بڑی یہ آفت ہے, اللہ تعالیٰ اس سے جلد ہمیں نکالیں, اپنے بندوں کو اس سے جلد نکالیں, اللہ ہم پر رحم کریں, اللہ ہمیں معاف فرمائیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس میں خیر کے بڑے ہی پہلو ہیں. امید کی بڑی کرنیں ایسی اس سے پھوٹی ہیں جو کہ اس سے پہلے ہماری زندگیوں میں یا بہت سارے لوگوں کی زندگیوں میں نہیں تھی. بہت سارے لوگوں کو اللہ کی طرف پلٹنے کا موقع ملا, بہت سارے لوگوں کو کچھ سوچنے کا موقع ملا اور بہت ساری حقیقتیں انسانوں کے سامنے واضح ہوئیں. صرف ہمارے لیے نہیں, مسلمانوں کے لیے نہیں, بلکہ پوری دنیا کے لیے یہ اس اعتبار سے بڑا خیر کا باعث بنا کہ انسانوں کو انسانوں کی اوقات اور انسانوں کی حقیقت متعارف کروانے کے لیے اور اس سے آشنا کروانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ ایک موقع دیا. اس موقع میں ہمیں اللہ ہی کی طرف رجوع کرنا چاہیے. ہمارا جو ٹاپک ہے جس پر ہم ابھی گفتگو کریں گے وہ یہ ہے کہ ہاؤ ٹو ٹیسٹ دا سویٹنس آف ورشپ. دیکھیے, ہر چیز کی جو سویٹنس ہے, اس کی جو لذت یا شیرینی حلاوت ہے یا اس کا جو ٹیسٹ ہے, ہم اسی ٹیسٹ کے مطابق اس چیز کو اہمیت دیتے ہیں اور اس چیز کو اپنی زندگی کا حصہ بناتے ہیں. اور انسان مختلف چیزوں میں مختلف طرح کا ٹیسٹ رکھتا ہے. کچھ لوگوں کو زندگی کا سب سے بڑھ کر لطف ٹیسٹ یا سویٹنس حلاوت معلوم ہوتی ہے سیر و سیاحت میں. کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جن کو زندگی کا ٹیسٹ ملتا ہے مال کمانے میں, اور کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جن کو زندگی کا ٹیسٹ نصیب ہوتا ہے لوگوں کے ساتھ گپ شپ لگانے میں, تعلقات بنانے میں. اسی طرح سے کچھ لوگوں کو کسی گیم میں کسی کو کوئی اور ہیبٹ کو پورا کرتے ہوئے ٹیسٹ ملتا ہے, ایک لطف ملتا ہے جس کی وجہ سے وہ اس چیز کو, اس ہیبٹ کو, اس پروفیشن کو, اس مشغلے کو اتنا ہی وقت دیتا ہے اور اتنا ہی زیادہ اس کی اہمیت اس کی زندگی میں نمایاں ہو جاتی ہے. یہ ایک حقیقت ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے مومنوں کے لیے, ایمان والوں کے لیے بھی ایک ٹیسٹ رکھا ہے, وہ ایمان کا ٹیسٹ ہے. جس طرح سے مختلف چیزوں کے ذائقے ہمیں اس چیز کے متعلق اپنے رویہ, اپنے خیالات, اپنے معاملات, اپنے امور تبدیل کرنے پر مجبور کرتے ہیں, اسی طرح سے ایمان کا ٹیسٹ اور حلاوت بھی کچھ اسی طرح سے ہے. دیکھیے, ایک شخص کو اگر, جیسے میں نے پہلے کہا, اگر ایک شخص کو حلاوت اور سویٹنیس مل رہی ہے کسی گیم میں, کسی کھیل میں, تو وہ کیا کرے گا؟ وہ اسی کھیل, اسی گیم کے متعلق بات چیت کرے گا. دوست جو بنائے گا تو وہ بھی اسی کے ارد گرد گھوم رہے ہوں گے کہ وہ اسی ٹیسٹ کے لوگ ہوں. اس کی فیس بک وال ہو, اس کا واٹس ایپ ہو, اس کا یوٹیوب چینل ہو, اس کے عام تعلقات ہوں, وہ سارے کے سارے اس ایک چیز کے ارد گرد گھومتے ہوں گے. یہاں تک کہ وہ اپنے آفس میں, اپنی جاب کی جگہ پر, ہر جگہ اس کو ڈسکس کرے گا اور لوگوں میں اس سعادت کے نام سے مشہور ہوگا کہ فلاں, مثال کے طور پر, فلاں کرکٹ کا بڑا شہدائی ہے, فلاں فٹ بال کا بڑا شہدائی ہے, فلاں ویڈیو گیمز کا بڑا شہدائی ہے. اس طرح سے انسان کی زندگی پر وہ چیزیں افیکٹ کرتی ہیں جن چیزوں میں انسان کو بہت لطف نصیب ہوتا ہے. ہمیں رمضان قریب آ رہا ہے, ہم کس طرح سے عبادت کا لطف حاصل کر سکتے ہیں؟
देखिए, जिस तरह चखने की जो चीजें हैं, एक तो वो चीज है ना जो हिसी तौर पर हम उसका टेस्ट नहीं चख रहे होते हैं, हिसी तौर पर इससे मुराद ये है कि जबान के जरिए से, लेकिन उसका एक टेस्ट होता है जिसकी वजह से हम पूरी जिंदगी उसके मुताबिक अपनी मॉडिफाई कर लेते हैं। जैसे मैंने ये मुख्तलिफ चीजों के टेस्ट आपको बताए, कुछ टेस्ट ऐसे होते हैं कि जो जबान पर तो नहीं आते लेकिन दिल को बाग बाग कर देते हैं और इंसान के दिल को बड़ी ही फरहत और शादमानी पहुंचाते हैं। लेकिन उनमें से कुछ ऐसे हैं जिनकी वजह से इंसान वक्ती तौर पर राहत और सुकून पाता है, लेकिन उसके बाद फिर वो सुकून खत्म हो जाता है और ये दुनिया की हर चीज जिसमें इंसान को टेस्ट और लायका नसीब होता है, वो कोई गेम हो, खेल हो, वो कोई हैबिट हो, वो कोई माल दौलत या सैरो सियाहत, कुछ भी ऐसा हो, उसमें इंसान को जो लुत्फ महसूस होता है वो आरजी होता है, फिर जल्द खत्म हो जाता है। तो लुत्फ सिर्फ एक चीज में हमेशा का बाकी रहता है और वो चीज है अल्लाह तबारक तआला का जिक्र, दूसरे अल्फाज में जिसको हम इबादत कह सकते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया सूरह रआद में आयत नंबर 28 में, अल्लज़ीना आमनू व तत्मइन्नु कुलूबुहुम बिज़िक्रिल्लाह अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब। हमारे दिल, हमारी रूह जिस चीज से करार पाते हैं, चैन पाते हैं, सुकून महसूस करते हैं, वो अल्लाह ताला ने सिर्फ और सिर्फ जिक्र को बनाया है। अल्लाह खालिक है तमाम चीजों के, अल्लाह ने ही तमाम चीजों को पैदा किया और तमाम चीजों के निजामों को पैदा किया। तो अल्लाह ने हमारी बॉडी का, ह्यूमन बॉडी का जो निजाम बनाया है, जो सिस्टम बनाया है, जिस तरह से इसको अल्लाह ताला ने जोड़ा है मुख्तलिफ चीजों के साथ, तो इस बॉडी और इसकी रूह, इसका सुकून अल्लाह ताला ने, दिल का सुकून अल्लाह ताला ने रखा ही इबादत में है, रखा ही अपने जिक्र में है। अगर कोई शख्स इसके अलावा किसी और चीज में सुकून को तलाश करेगा, वो बेचारा नाकाम होगा, हमेशा नाकाम होगा, उसको ये लुत्फ नसीब नहीं होगा, कभी नहीं होगा। और अभी तो इन दिनों में हमने बड़ी अच्छी तरह से जान लिया, इतना माल दौलत सब घर में बंद होकर रह गए, वो माल और दौलत में दिलचस्पी सारी खत्म होगी, गाड़ियां बड़ी अच्छी अच्छी घर में खड़ी हुई हैं, कोई किसी काम की नहीं है, घर बहुत अच्छे बने हुए हैं लेकिन फिर भी कितनी बोरियत है। तो इन तमाम चीजों में लज्जत बड़ी आरजी होती है, इबादत में लज्जत, अल्लाह के जिक्र में लज्जत, अल्लाह तबारक तआला की फरमाबरदारी इताअत के मुताबिक जिंदगी गुजारने में लज्जत हमेशा मुस्तकिल होती है। और अहले इल्म ने ये लिखा कि जन्नत की अगर कोई चीज इस दुनिया में उसका कुछ हिस्सा अगर आया है, तो वो लुत्फ और वो राहत है जो जिक्र करने से बंदे को हासिल होती है। जन्नत में भी यही राहत हासिल होगी, लेकिन बहुत ही आला दर्जे की होगी, लेकिन उस राहत का कुछ हिस्सा जो लोग जिक्र अल्लाह का करते हैं और जिक्र का वसीत मफहूम के तमाम अल्लाह ताला की नाजिल करदा तालीमात के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारते हैं, तो ये वो जन्नत की एक चीज है जो इस दुनिया में बाकी है, जिसको दुनिया में इंसान टेस्ट कर सकता है। और वाकई ही किसी एक इस्लाम में से एक का ये कौल है, उन्होंने कहा कि अगर जन्नत में ये वाली लज्जत है जो अल्लाह ताला के जिक्र में हमें महसूस होती है, तो फिर तो जन्नत बहुत ही आला चीज है। तो यह है अल्लाह ताला की इबादत और अल्लाह ताला पर ईमान लाने की लज्जत। इसी तरह से ईमान लाने के बाद मुख्तलिफ आमाल की भी लज्जत है, लेकिन ये लज्जत, सवाल हम अपने आप से ये करें कि हमें ये लज्जत नसीब होती है या नहीं। हमने कभी ईमान की हलावत, ईमान की स्वीटनेस और मुख्तलिफ आमाल की लज्जत को महसूस किया? जिस तरह से खाने पीने की चीजें मुख्तलिफ चीजों में मुख्तलिफ तरह का टेस्ट और मुख्तलिफ तरह की लज्जत है, यकीन कीजिए कि इसी तरह से इबादात में मुख्तलिफ लज्जतें अल्लाह ताला ने रखी हैं। नमाज में एक अलग से लज्जत है, नमाज में फराइज में एक अलग से लज्जत है, फिर नवाफिल में एक अलग लज्जत है, उन नवाफिल में तहज्जुद की एक अलग ही लज्जत और अलग ही उसका टेस्ट, उसकी शीरीनी है। इसी तरह से मुख्तलिफ आमाल करने पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा कि जिसने ये किया उसने ईमान का जायका चख लिया। जैसे सही बुखारी में है, आपने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नफी वजद बिही हलावत अल ईमान, तीन चीजें जिसमें पाई गई उसने ईमान की हलावत को चख लिया। और उसमें सबसे पहली चीज है यकुन अल्लाह रसूलहू अहब्ब इलैहि मिम्मा सिवाहुमा, सबसे पहली चीज ये कि उसे अल्लाह और उसके रसूल बाकी दुनिया जहान की तमाम चीजों से, उसकी जान से भी बढ़कर महबूब हो। दूसरे नंबर पर अन युहिब्बुल मरअ वला युहिब्बुहु इल्ला लिल्लाह, कि वो किसी शख्स से महब्बत करे
और उससे मोहब्बत सिर्फ इस वजह से हो कि अल्लाह तबारक तआला की जात उसमें इन्वॉल्व हो, अल्लाह की वजह से वो मोहब्बत करे। कोई बहन अपनी बहन से, मुसलमान बहन से, कोई भाई अपने मुसलमान भाई से, बाप को बेटे से मोहब्बत है लेकिन इसमें अल्लाह की मोहब्बत को शामिल कर ले, माँ को अपने बच्चों से मोहब्बत है इसमें वो अल्लाह की मोहब्बत को शामिल कर ले, औलाद अपने वालिदैन से मोहब्बत करते हैं अल्लाह की मोहब्बत इसमें शामिल कर लें, बीवी को अपने खावन से, खावन को बीवी से मोहब्बत है लेकिन अल्लाह की मोहब्बत इसमें शामिल कर लें कि अल्लाह की वजह से मोहब्बत करें। जिसने ये कर लिया, दूसरी चीज और तीसरी चीज ये कि वो कुफर में जाने को ऐसे ही नापसंद करे जैसे उसको ये नापसंद है कि मुझे आग में डाल दिया जाए, इसके बाद के अल्लाह ताला ने उसको निजात दे दी कुफर से और आग से निजात दे दी। ये तीन चीजें ऐसी हैं, अगर ये दिल में बैठ गई तो इंसान ईमान की हलावत को चख लेगा। वजद बिहिन्ना हलावत अल ईमान, यहाँ देखिए इस हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान की हलावत का जिक्र किया, शीरीनी का जिक्र किया। इसका मतलब ये है कि ईमान का एक टेस्ट है और वो टेस्ट कैसा है, बहुत ही शीरीन, बहुत ही स्वीट, ऐसा कि जिसको महसूस होता है वो जानता है, उसके अलावा वो किसी को समझा नहीं सकता। ये तो ईमान है, बहुत आला, बहुत बरतर है इसका दायका। और जैसे मैंने बताया कि ये जन्नत की नेमतों में से एक नेमत, उसका कुछ हिस्सा इंसान को अल्लाह ताला ने इस दुनिया में दे दिया। ये तो ईमान है, हम तो अगर कोई बहुत मजे का फल हो तो उसका टेस्ट हम लोगों को समझा नहीं सकते। जैसे अगर किसी ने कोई बहुत ही टेस्टी आम खाया हुआ हो, आम की कोई बहुत ही टेस्टी किस्म उसको चखा हुआ हो, तो वो किसी को अगर समझाएगा उसका टेस्ट वो नहीं बता पाएगा, बता नहीं सकता वो। तो ये तो दुनिया की नेमतों का टेस्ट है, खाने पीने की चीजों का टेस्ट है, हम नहीं बता सकते। ईमान की जो हलावत और उसकी जो शीरीनी और स्वीटनेस है, इसका भी हम किसी को बता नहीं सकते, सिर्फ वो शख्स जानेगा जो इसको खुद पालेगा। तो एक और हदीस है सही मुस्लिम वगैरह में, उसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ज़ाका ताअमल ईमान, उस शख्स ने ईमान का टेस्ट चख लिया जो शख्स अल्लाह के रब होने पर खुश हो गया और इस्लाम के दीन होने पर खुश हो गया और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी होने पर और एक रिवायत के मुताबिक रसूल होने पर खुश हो गया, यानी उसने दिलो जान से इस्लाम कबूल कर लिया। इस हदीस का मतलब यह है कि उसने दिलो जान से इस्लाम को कबूल कर लिया, राजी हो गया, फूले नहीं समाता कि हाँ मैं मुस्लिम हूँ, मेरा अल्लाह मेरा रब है, मेरे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे रसूल और नबी हैं, मुझे जो अल्लाह कहेंगे मैं वो करूंगा, मुझे जो इस्लाम जिस चीज की तरफ गाइड करेगा, इस्लाम कोड ऑफ लाइफ है, इस्लाम लिविंग सिखाता है, इस्लाम जिंदगी के हर मरहले में रहनुमाई करता है, तो मैं इस्लाम के ये जिंदगी गुजारने का तरीका होने पर, ज़ाबिता हयात होने पर खुश हूँ, राजी हूँ, जैसे मुझे चलाएगा मैं चलूंगा, और मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी और रसूल होने पर राजी हूँ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर सुन्नत हर तरीका सर आंखों पर, मैं आपके जैसी शक्ल बनाऊंगा, आप जैसी ड्रेसिंग करूंगा, मैं आप जैसी नमाजें पढ़ूंगा, मैं आप जैसे रोजे रखूंगा, और मैं जिस तरह से आपने जिंदगी गुजारी वो मामलात हों, वो अकायद हों, वो अखलाकियात हों, वो हुकूकुल्लाह हों, वो हुकूक इबाद हों, मेरे लिए अल्लाह ताला ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दात को उसवा हसना बनाया, लक़द काने लकुम फी रसूलिल्लाहि उसवतुन हसना, तो मैं उसके मुताबिक जिंदगी गुजारूंगा, मैं रसूल को दिलो जान से कबूल करता हूँ। ये जिस बंदे ने ये कबूलियत ले ली, जिसने ये कबूलियत कर ली, इख्तियार कर ली और वो राजी होकर दिलो जान से की, वो बंदा भी ईमान का जायका चख लेगा। लेकिन अफसोस की बात यह है कि हमने अभी तक रसूल को कबूल नहीं किया। यह हकीकत है, बड़ी तलख है, हमने रसूल को कबूल नहीं किया। कैसे कबूल नहीं किया? हमें दुनिया में अपने पसंदीदा लोगों के बारे में जितनी इंफॉर्मेशन है, वो कोई खिलाड़ी हो, अल्लाह ना करे हमारे आइडियल कोई और लोग हों, हाँ जिनके आइडियल उनके अच्छे लोग भी अगर बन जाएं, यानी उनमें जाहिरी तौर पर कोई बुराई ना पाई जाती हो, हम देखें कि हम अपने आइडियल्स, अपने जो फेवरेट लोग हैं इस दुनिया में, उनकी कितनी मालूमात रखते हैं, और फिर देखिए कि हमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कितनी मालूमात है, हम कितना जानते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और दावा हमारा क्या है कि हम दुनिया में सबसे बढ़कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं, और दावा हमारा ये है, ईमान हमारा ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अगर जान से भी बढ़कर मोहब्बत ना हुई तो मोमिन ही नहीं है बंदा। इस दावे के बाद, इतनी बड़ी बात करने के बाद, हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शब रोज को जानते हैं, जानने की कोशिश करते हैं। अब अपने आप से पूछिए, सवाल कीजिए, बहुत इन इस तरह के तमाम सवालों का जवाब आप देखिए कि नफी में मिलता है या इस बात में मिलता है। अगर इस बात में मिलता है तो कितना
उसकी मिकदार देखिए। दिल में जिन लोगों से मोहब्बत है उनकी लिस्ट बनाइए, फिर देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टॉप ऑफ द लिस्ट हैं या नहीं। अगर तो दिल में जिन लोगों का नाम बन रहा है, लिस्ट बन रही है जिनसे हमें मोहब्बत है, उनमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम ही नहीं आया, ईमान से फारिग है ही नहीं, ईमान ही नहीं है, बंदा मोमिन ही नहीं अभी तक। और अगर नाम आया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लेकिन टॉप ऑफ द लिस्ट नहीं था, तब भी ईमान नहीं है, तब भी ईमान नहीं है। तो रसूल को कबूल करना क्या है? रसूल को कबूल कीजिए, कम अज कम अपनी जिंदगियों में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये मुकाम व मर्तबा जो अल्लाह ने दिया उसको कबूल कीजिए, उनको ये हैसियत दीजिए, उनको ये आजमत दीजिए, उनको उनको पढ़िए, उनको सीखिए, उनको जानिए, उनके मुताबिक जिंदगी गुजारिए। अपने बच्चों से कहिए ये हैं हमारे फेवरेट, ये हैं हमारे रोल मॉडल, ये हैं हमारे दुनिया के सबसे बढ़कर वो शख्सियत जिनकी ताजीम, जिनकी इत्तिबा लाजिम और फर्ज है, ये वो शख्सियत हैं जिनकी हर बात मानी जाएगी, इनके बाद हर शख्स की बात तब तक मानी जाएगी जब तक वो इनकी बात मान रहा है। ये हैं जिनकी तरफ देखकर हमने अपनी जिंदगी के एक एक काम को दुरुस्त करना है। ये बताइए अपने बच्चों को, ये स्कूलों में अपने दाखिल कीजिए। लोग स्कूलों में चले जाते हैं, बच्चे स्कूलों में जाते हैं, कॉलेजेस तक पहुंच जाते हैं, यूनिवर्सिटी तक पहुंच जाते हैं, लेकिन वल्लाही वल्लाही उन लोगों को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बुनियादी बुनियादी बातें मालूम नहीं होती। तो ये कौन सी पढ़ाइयां हो रही हैं, ये कौन सी तालीम है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आपको आपको आपके इल्म में इजाफा नहीं कर रही, आप कुरान को नहीं सीख रहे, तो ईमान का टेस्ट कहां से आएगा? ये दिन है सीखने के, ये दिन है गौर फिक्र करने के। ईमान का जो जायका और ईमान की जो स्वीटनेस है ये इसके बगैर मिल नहीं सकती। इन बातों को सोचिए, सोचिए इन बातों को। और अभी तो ये तो ईमान की शीरीनी, इसके लिए तो ये काम करने पड़ेंगे ना, जैसे मैंने हदीस बयान किए कि तीन चीजें जिसमें पाई गई वो ईमान की मिठास को, स्वीटनेस को चख लेगा। इसी तरह से एक और चीज मैंने आपको बताई कि जिसने अल्लाह को रब मान लिया और राजी हो गया, रसूल को, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल मान लिया, राजी हो गया, और ईमान इस्लाम को दीन मान लिया और राजी हो गया, उसने भी ईमान का टेस्ट चख लिया। लेकिन ये इसकी तरफ कदम कैसे उठाएंगे हम, उसके लिए ये है अपने आप को अल्लाह के लिए कुछ तनहा कीजिए, खुद अपने आप को वक्त दीजिए, अपने नफ्स को वक्त दीजिए, इन दिनों में तो कम अज कम दीजिए, तनहाई में कुछ बैठकर अपने बारे में सोचिए, कुछ सवाल अपने आप से कीजिए। वो अल्लाह ने हमें सिखाए हैं, सवाल ये कीजिए कि बंदे तू है क्या। इस सवाल के जवाब में हमें क्या होगा, हमें अपनी औकात पता चलेगी, मैं क्या हूं, किस चीज से पैदा किया गया हूं। देखिए सूरह अत-तारिख आयत नंबर 5 में अल्लाह ने फरमाया फलयंजुर الانسان مما خلق, इंसान को देखना चाहिए कि किस चीज से पैदा किया गया उसको। फिर अल्लाह ने बताया आगे خلق مما اندافق, कितने हकीर पानी से उसको पैदा किया गया, कतरे मनी से उसको पैदा किया गया, फिर दुनिया में आने का तरीका उसका क्या रखा गया। जब ये सब चीजें हमारे जहन में होंगी और बार बार होंगी तो क्या कोई शख्स तकब्बुर करेगा अपनी सफेद चमड़े की वजह से, या अपनी खूबसूरती की वजह से, या अपनी बरादरी की वजह से, या अपने मालो दौलत की वजह से? कोई बंदा किसी खबत का शिकार होगा अगर इस सवाल पर वो गौर कर ले? लेकिन ये कब सवाल हम अपने आप से कर पाएंगे, जब हम तन्हा होंगे। अपनी तन्हाइयां वापस लेकर आइए, वापस लेकर आइए तन्हाइयां। ये सेलफोन्स ने, ये सोशल मीडिया ने हमारी तन्हाइयां छीन ली, हम अब कभी भी तन्हा नहीं होते। तन्हाई में अपने आप को वक्त दीजिए, ये सवाल कीजिए मैं क्या हूं, बड़े दिलचस्प जवाब आपको मिलेंगे। मैं क्यों हूं, मेरा पर्पस ऑफ लाइफ क्या है, इसका जवाब आपको सूरह दारियात के आयत नंबर 56 में मिलेगा। वमा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून, मेरे बंदे, अल्लाह ताला ने तो अपने बंदों को पैदा ही इसलिए किया कि अल्लाह तबारक ताला की बंदगी में जिंदगी गुजारो। हाँ, अपनी मर्जी से खाओ, अपनी मर्जी से पियो, अपनी मर्जी से ड्रेसिंग करो, अपनी मर्जी से कारोबार इख्तियार करो, अपनी मर्जी से घर बनाओ जैसा बनाना चाहते हो, गाड़ी लो जो लेना चाहते हो, लेकिन बंदगी क्या है? इन सब चीजों में इस बात का ख्याल रखो कहीं भी अल्लाह ताला की नाराजगी ना हो, ये बंदगी है। जो चीजें अल्लाह ने फर्ज की उनको पूरा करो, जिनसे रोका उनसे रुक जाओ, और फिर आगे तो सब चीजों की इजाजत ही इजाजत है। अल्लाह ताला ने तो हमारे लिए चीजें, ये नहीं कि बस सिर्फ ये काम आपने करना बाकी सब ममनू, नहीं कहा, ये काम सिर्फ मना है, बाकी सब आजादी है, खुला है आपके लिए, जो मर्जी खाओ पियो, जैसा मर्जी कियो करो फिरो, जो मर्जी करो, लेकिन बस अल्लाह के फराइज को पूरा करो, ममनुआत से बचो। ये तन्हाई में हमें नसीब होगा। हम कहां हैं हम? सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला हमसे पूछते हैं सूरह अनफाल की आयत नंबर 6 में या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम,
बंदे ये तो बता कि तुम्हें किस चीज ने धोखे में डाला तुम्हारे रब्बे करीम के बारे में। वो रब जिसने तुम्हें पैदा किया, शक्लो सूरत दी, तुम्हारे जोड़ जोड़ को सेट किया, कभी अपनी अपने वजूद पर गौर किया कि ये वजूद कैसी नेमत है अल्लाह ताला की? सुभान अल्लाह, गौर करो, देखो तुम ऐसे ही नहीं हो। लाकद खलकनल इंसान फी अहसन तकवीम, तुम इस दुनिया में अल्लाह ताला का सबसे बेहतरीन शाहकार हो। अल्लाह ने तुम्हें तखलीक किया सबसे बेहतरीन तकवीम में, सबसे बेहतरीन बनावट में, सबसे बेहतरीन तरतीब तुम्हारी लगाई। ये दो सवाल, पहला सवाल क्या था हम तनहाई में अपने आप से करें, मैं क्या हूं? दूसरे नंबर पर मैं क्यों हूं? तीसरे नंबर में सवाल है मैं कब तक हूं, कब तक हूं मैं? या अय्युहल लदीना आमनु तक्कुल्लाह, सूरह हश्र की आयत नंबर 18, या अय्युहल लदीना आमनु तक्कुल्लाह वल तंजुर नफ्सु मा قدمت لغد। हर इंसान को ईमान वालों अल्लाह से डरो, और हर शख्स को देखना चाहिए कि वो कल के लिए क्या भेज रहा है। ये कौन सी कल है? ये मौत के बाद की, जो मौत से शुरू होगी। कब तक हूं मैं, कितने साल जी लूंगा, जितनी जिंदगी गुजर चुकी है उसके बाद जिंदगी कितनी बाकी है, और फिर उसके बाद मेरा ठिकाना किस तरफ होगा? ये चौथा सवाल है, मेरी मंजिल क्या है? अपने आप से सवाल करें। ये सारे तन्हाई के सवाल है, और हमने तन्हाइयां अपनी बिल्कुल खत्म कर ली। देखिए तन्हाई में सोच, तन्हाई में इबादत दो तरह की है। एक तन्हाई की इबादत यह है सिर्फ कि आप अदकार वगैरह करें, और उसमें भी जाहिर है कि आप सोच समझ कर करेंगे। एक तन्हाई की इबादत यह कि बस सिर्फ गौर व फिक्र करो। जैसे ये सवाल है, सवाल ये अपने आप से करो, आपकी जबान शायद उस पर कोई लफ्ज ना हो, कोई कलिमा, कोई जुमला ना हो, लेकिन ये सवाल बड़े अहम है, आप में हलचल मचा के रख देंगे ये सवाल। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब अभी तक वही नाजिल नहीं हुई थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको मालूम भी नहीं था कि मुझ पर वही नाजिल होने वाली है। अल्लाह ताला ने फरमाया उमा कुन तर्जु, आपको इस चीज की उम्मीद नहीं थी, आप जानते ही नहीं थे। उमा कुन तद्री मल किताब वल ईमान, ना आप ये जानते थे क्या किताब क्या होती है, ईमान क्या होता है। आप जिंदगी में कोई चीज मिस कर रहे थे, आप समझ रहे थे कि मेरी चीज जिंदगी में कोई चीज मिसिंग है। तो आप क्या करते थे, इतनी फरमाबरदार, इंतहाई मोहब्बत करने वाली, इंतहाई कुर्बानी देने वाली बीवी सैयदा खदीजा रदी अल्लाह अन्हा, उनको छोड़कर कुछ दिनों के लिए गारे हिरा चले जाते थे। क्यों? कुछ मिस कर रहे थे, यानी आपको तन्हाई की जरूरत थी। और फिर देखिए कि अल्लाह ताला ने पहली वही के लिए किस जगह का इंतखाब किया, बैतुल्लाह का इंतखाब नहीं किया, मस्जिद हराम का इंतखाब नहीं किया, मक्का का उस एरिए का इंतखाब नहीं किया, सैयदा खदीजा रदी अल्लाह अन्हा के घर का इंतखाब नहीं किया। कहाँ का इंतखाब किया? गारे हिरा का इंतखाब, वहां पर पहली वही नाजिल की गई, वो तन्हाई में। जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस चीज को मिस कर रहे थे वो ये थी, हम जिंदगी में हमारी रूह किसी चीज को मिस करती है, और वो है अल्लाह ताला की नाजिल करदा तालीमा। फिर जब इस्लाम आ गया तो अल्लाह ताला ने इस तन्हाई को शरीयत बना दिया। कैसे बनाया? दो सूरतों में, एक सूरत है तहज्जुद और दूसरी सूरत है रमजान का एतिकाफ। और इसके अलावा भी हम किसी भी वक्त तन्हा हो सकते हैं और ये इबादत कर सकते हैं। ये तन्हाई की इबादतें कितना कितने काम की हैं। एक शख्स तहज्जुद में, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप लोग ये चाहते हो कि जन्नत में बड़ी आसानी से, आराम से, बगैर किसी परेशानी के दाखिल हो जाओ, चार काम करो, अफशुस सलाम, सलाम आम करो, अतअमुत्तआम लोगों को खिलाओ, वसिलुर रहम रिश्तेदारी को मिलाओ, वसल्लु बिललैलि वन्नासु नियाम, लोग सो रहे हैं और तहज्जुद के वक्त में जब आम लोग सोते हैं उस वक्त उठ जाओ, अल्लाह के सामने खड़े हो जाओ। अलग टेस्ट है इसका, अलग ही बात है। ये हमेशा से ये सालिहीन का वसफ रहा है, हमेशा से। अल्लाह ताला ने फरमाया सूरह सजदा में आयत नंबर 17 में, आयत नंबर 16 में, ततजाफा जुनूबुहुम अनिल मदाजिअ यदउना रब्बहुम खौफन वतमअ, वो रात को अपने बिस्तरों पर राहत नहीं पाते अल्लाह के बंदे, बल्कि तहज्जुद के वक्त में उठ खड़े होते हैं और अल्लाह ताला को पुकारते हैं खौफ और तमा के साथ। ये टेस्ट उसको मिलता है। और उसी तहज्जुद के वक्त में या किसी भी वक्त तन्हाई में बंदा अल्लाह ताला की नेमतों को याद करे, या अल्लाह तूने मुझ पर इतना करम किया, इतना इनाम किया, मुझे ऐसा बनाया तूने, स्पेशल बनाया, खास बनाया, और अल्लाह कितना आपने मुझे नवाजा, मेरे जिस्म के तमाम निजाम काम करने हैं, आंखों में बिनाई है, कानों में समात है, कुव्वत गोया, ये सब कुछ अल्लाह आपने रखा, और फिर उसने अपने नामा स्याह पर भी नजर दौड़ाई, अपने दामन को भी देखा, यार मैं ये भी करता हूँ, मैंने ये भी किया, ये भी किया, गलती है, गुनाह है, नाफरमानी है, इस कश्मकश में उसकी आंखों से आंसू बह पड़े। आपको मालूम है कि अल्लाह ताला इन आंसुओं की क्या कीमत लगाते हैं और क्या कदर करते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही बुखारी और मुस्लिम में हदीस है, सबअतुन युदिल्लुहुम अल्लाह फी दिल्लिही यौम ला दिल्ला इल्ला दिल्लु, सात किस्म के लोग खुश नसीब ऐसे हैं, अल्लाह हमें भी उनमें कर दें, कि क़यामत के दिन अल्लाह उनको साया नसीब करेंगे अपने अर्श का, जबकि कोई और साया नहीं होगा। इनमें छह जो लोग हैं
उनकी नेकी उनकी क्वालिटी का ताल्लुक लोगों के साथ है, यानी ये जो साया नसीब होगा सात किस्म के लोगों को, इनमें कोई खास बात पाई जाती होगी हर किसी में, उसकी बुनियाद पर अल्लाह साया देंगे। तो छह लोगों में जो वसफ पाया जाता है उसका ताल्लुक लोगों के साथ है, लेकिन आखिरी शख्स आपने सातवें नंबर पर उसका जिक्र किया जिसकी नेकी का ताल्लुक किसी के साथ नहीं है, उसके अपने साथ है, उसकी तन्हाई के साथ है। फरमाया रजुलुन ذكر الله خاليا ففاضت عيناه, वो शख्स जो तन्हाई में जिसने अल्लाह को याद किया और ऐसे याद किया कि अल्लाह की नेमतों को याद किया और अपने गुनाहों को याद किया और इसी याद करने में उसकी आंखों से आंसू बह पड़े, अल्लाह इसकी कदर कीमत, अल्लाह ताला इस इन आंसुओं की कदर यूं करेंगे कि उसे कयामत के दिन जन्नत का साया नसीब करेंगे। तो ये तन्हाई है, सुभान अल्लाह। एक हदीस में तिर्मिजी में है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस बंदे ने सजदे में अपने आंसू गिराए, जाहिर तन्हाई में हो, और उसके आंसू जमीन पर गिर गए तो अल्लाह ताला उसको भी माफ कर देंगे, या उसके बारे में फरमाया कि उसे आग से बचा लिया जाएगा उसको। एतिकाफ, एतिकाफ ये इबादत किस लिए है? बंदे को तन्हा करने के लिए, तन्हाई में बंदा कुछ सोच सके, अल्लाह का जिक्र कर सके। यानी अल्लाह ताला ने ये तन्हाइयां इतनी पसंद है अल्लाह ताला को कि अल्लाह ताला ने शरीयत बना दिया इसको, शरीयत बना दिया। एतकाफ देखिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब एतकाफ मशरू हुआ उसके बाद आपने कभी नहीं छोड़ा, इसलिए कि अल्लाह ताला ने आपका शौक को जाना था कि आप वही से पहले कितना पसंद करते थे तन्हाई को। तो ये तन्हाइयां तहज्जुद की सूरत में, फिर आपने तहज्जुद कभी नहीं छोड़ी सिवाय एक आध मौके के, और उसके बाद फिर एतकाफ आपने कभी नहीं छोड़ा। 20 दिन का भी आपने एतकाफ किया, एक महीना पूरा भी आपने एतकाफ किया, वरना 10 दिन का तो आप एतकाफ करते ही करते थे, उसी में ही लैलतुल कदर को तलाश करने की कोशिश करते, जो एतकाफ के मकासद में से एक मकसद है। लेकिन ये तन्हाई की इबादतों की तरफ अल्लाह ताला ने किस तरह से हमें माइल किया है, अकेले सोचने की दावत दी गई है, तो ये सब चीजें हमें करनी चाहिए और इन सब चीजों पर हमें गौर फिक्र करना चाहिए, और तन्हाइयां हमें अपनी वापस लेनी चाहिए। ये हालात हैं, इनमें जरा सोचिए, अपने आप को वक्त दीजिए, कुछ तो सोचिए। आपके जो टारगेट्स हैं, आपके जो अहदाफ हैं, मैंने ये बनना है, ये बनना है, ये बनना है, ठीक है सोचिए, ये बनना है, बन गया, अगर मिसाल के तौर पर बन गया, फिर आगे क्या है, फिर ये बनना है, बन गया, आगे क्या है, उसके बाद बनना है, फिर बन गया, आगे क्या है, आगे आगे जब आप सोचते रहेंगे कि ये हो गया फिर क्या है, ये हो गया फिर क्या है, तो आप बहुत जल्द 2-3 स्टेप्स के बाद, 2-3 ख्वाहिशात के बाद आप कहाँ पहुंच जाएंगे, फिर वइलल्लाहि अल-मसीह, अल्लाह की तरफ लौट कर जाना है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, हम सब अल्लाह के बंदे हैं, अल्लाह की मखलूक हैं, अल्लाह की मिल्कियत है, व इन्ना इलैहि राजिऊन, और हम सबको अल्लाह की तरफ लौट कर जाना है। ये सारी बातें तन्हाई में हमारे दिमाग में आएंगी, उसके बगैर इनका आना बहुत मुश्किल है। दुनिया, दुनिया की रंगीनियां, माल दौलत, इन सब चीजों के जो आरजी जायके हैं, ये हमें हकीकी टेस्ट नहीं लेने देंगे। हमारा हमारा हिसाब वो हुआ जब कोई शख्स बीमार हो तो वो उसकी जबान का टेस्ट वो खो देता है, वो स्वीटनेस का पता नहीं उसको चलता, हकीकी टेस्ट नसीब नहीं होता। इसी तरह गुनाहों ने हमारे ईमान के टेस्ट की जो हिस्स है उसको गदला कर रखा है, उसके ऊपर वो कवर चढ़ा रखा है, हम ईमान का टेस्ट हमें नसीब भी नहीं होता। आइए ईमान का टेस्ट नसीब करें, आइए इबादत का टेस्ट हम पाएं, और जिस बंदे को इबादत में, जिस बंदे को ईमान की हलावत और स्वीटनेस नसीब हो गई, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, उस बंदे को आप ये देख लीजिए कि उस बंदे को अल्लाह तबारक तआला की रिजा और जन्नत का एक हिस्सा उस बंदे को गया मिल गया। अल्लाह तबारक तआला हमें तौफीक दें कि हम अपनी तन्हाइयां हासिल करें, अल्लाह तआला हमें तौफीक दें कि हम तन्हाइयों में ये अल्लाह का जिक्र, अल्लाह की याद और अपने आप पर गौर फिक्र करना, अपने आमाल पर गौर फिक्र करना, ये हम हासिल करें। अल्लाह तौफीक दें कि हम तहज्जुद की तन्हाइयां हासिल करें, अल्लाह तौफीक दें कि हम एतकाफ की तन्हाइयां हासिल करें। अल्लाह ताला हमसे ये वबा टाल दे, अल्लाह अपना गुस्सा और नाराजगी हमसे दूर कर दे, अल्लाह हमें मुआफ़ फरमा दे, अल्लाह ताला हम पर रहम कर दे, अल्लाह हमें तौफीक दे दे कि हम अल्लाह की तरफ पलट आए। आमीन या रब्बल आलमीन। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक, أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.